तो मैगी आप अपने ग्लाइकोजन को रिप्लेस करने के लिए भी खा सकते हो वर्कआउट के बाद। इन दोनों को लगभग सभी जानते हैं, और अगर तुम नहीं जानते तो कसम से कहता हूँ तुम इतना सुंदर नसीब लिखवा के लाओ कि तुम्हें खुद नहीं मालूम। कॉलेज में कहाँ सबसे ज्यादा क्या बिकता है? कैंटीन में मैगी। ऑफिस की कैंटीन में सबसे ज्यादा क्या बिकता है? मैगी। टपरी की दुकान पे सबसे ज्यादा क्या बिकता है? मैगी। सर्दियों में क्या अच्छा लगता है? मैगी। गर्मियों में क्या अच्छा लगता है? मैगी। सो खाई मैगी बनाओ। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस।